दोस्तों, जैसे पिछली वीडियो हमारी पीलिया के इलाज के बारे में आई थी, हमने उसमें बताया था कि अगली वीडियो आपकी नज़ले के बारे में बताएंगे। आइए नज़ले के बारे में जानने से पहले हमारे चैनल काज़मी 2.2 को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें, लाइक करें। आप इस हमारे चैनल की हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। जितनी ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएंगे आपको भी इसका फ़ायदा पहुँचता रहेगा। आपके पास भी वीडियो पहुँचती रहेंगी, औरों के पास भी वीडियो पहुँचती रहेंगी। आइए, हमने जैसे बताया था कि पुराने नज़ले का इलाज। नज़ला इंसान के दिमाग में अगर जाता है तो सर में दर्द करता है, अगर बालों में जाता है तो बालों की सफ़ेदी ले आता है, अगर नज़ला अगर इंसान के चेहरे पर आ जाता है तो झुर्रियाँ पैदा कर देता है और दाढ़ी के बाल भी सफ़ेद कर देता है। नज़ला अगर गले में आ जाता है तो खराश पैदा कर देता है, कानों में पहुंच जाता है तो कानों में पानी आने लगता है, यानी पानी चलने लगता है। बहुत सारी प्रॉब्लम नज़ले से हो जाती हैं। नज़ला एक छोटी सी चीज़ तो है, मगर ये जितना पुराना होता जाता है, बैठता जाता है, इंसान सिर्फ ये जानता है कि वो सुर सुर की आवाज़ आती है, लेकिन वो इंसान के जिस्म के अंदर इंसान की हड्डियों को भी गलाना शुरू कर देता है। आइए हम नज़ले के बारे में जानने के लिए कि हम घरेलू नुस्खा लेके आएँ जो हमारा और आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हमने बहुत लोगों को नज़ले ये दिया भी है, बताया भी है और कराया भी है। बहुत कामयाब नुस्खा है। घरेलू रसोई की घर से निकाली हुई चीज़ों में से हमने इस नज़ले का इलाज निकाला है। आइए दिखाते हैं हम आपको। ये है काली मिर्च। ये काली मिर्चें एक कटोरी ले लीजिए, उसमें काली मिर्च रख लीजिए इतनी के आधा चम्मच, यानी आधा चम्मच या थोड़ी सी ज़्यादा, और 8-10 लौंगे डाल लीजिए। 8-10 लौंगे ले लीजिए। लौंगे डालकर और 1-2-3 ये बड़ी इलायची, इसे छील कर इसके दाने निकाल कर, ऐसे करके ये दाने जो हैं ये निकाल कर इसके अंदर डाल दीजिए। जब हम इसे 2-3 इलायची को दाने, इलायची ये जो है खांसी में भी काम करती है। छोटे बच्चों को अगर खांसी हो जाती है तो उसे इसके पीस के मलाई में लगाकर उसे दे देते हैं, तो उसकी खांसी बच्चे की कम हो जाती है। छोटे बच्चों के लिए इलायची बहुत कामयाब है, इसीलिए ये एक एंटीबायोटिक दवाई का भी काम करती है। और इसको लेकर इसे हम एक पानी में, एक पतीली में लें, भगोना लें छोटा सा, उसमें इसे डाल दें ऐसे करके। उसमें थोड़ा सा पानी, 1 कप, और उस पानी को पका लें। इतना पकाएं कि पानी लाल हो जाए। जब लाल हो जाएगा, जब उसे गरम 1-2 चम्मच 3 चम्मच जैसी हल्की सी लिमिट है उसे पी लें। पीने के बाद सो जाएं। रात को सोते वक्त ये अमल करें। रात सो जाएं, सोने के बाद पसीना आएगा, फौरन नज़ला आपका धीरे धीरे कम हो जाएगा। 2-3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 7 दिन में बिल्कुल नज़ला जितना पुराना होगा उतना ख़त्म होता जाएगा। सबसे बढ़िया इलाज है, बेहतर इलाज है। अगली वीडियो हमारी आएगी टाइफाइड, बुखार पर। बुखार के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए, आप वीडियो को जानने के लिए हमारे चैनल्स काज़मी 2.2 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, शेयर करें। आप सब्सक्राइब करेंगे, आपका ये हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप तक पहुँचती रहेगी और धीरे धीरे आपको मालूमात भी बढ़ती रहेगी। हम घरेलू नुस्खे से आपको बताएंगे कि बुखार कैसे जाता है। बहुत जल्द कामयाबी के लिए आप हमारी वीडियो को अपने लोगों तक पहुंचाएं और शेयर करें। शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।